हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में टेक विद MFK। तो आज हम आपके लिए लाए हैं बोट की तरफ से एक स्पीकर जो कि काफ़ी अच्छा इस टाइम मार्केट में चल रहा है। तो चलते हैं हम लोग अनबॉक्सिंग की तरफ। तो ये है हमारा बोट का स्पीकर जो कि आ चुका है फ्लिपकार्ट की वेबसाइट से। मैंने मंगाया था इसको, जो कि आ चुका है। तो अनबॉक्स हो चुका है हमारा स्पीकर, जो कि कुछ इस लुक के साथ है, जो काफ़ी वेट है क्योंकि ये 10 वॉट का है। ये स्पीकर काफ़ी अच्छा है, इस टाइम ये बेस्ट सेलर में चल रहा है। आप इसको वेबसाइट से ख़रीद सकते हैं, अमेज़ॉन की या फ्लिपकार्ट की। अमेज़ॉन की वेबसाइट पर ये जो है ऑफ़र के साथ मिल जाएगा। बोट पर इस टाइम इस पर काफ़ी ऑफर चल रहा है। आपको ये मिल जाएगा लगभग 1299 की रेंज में। तो ये है बोट का स्पीकर 350 स्टोन, जो कि आता है 10 वॉट के साथ। इस स्पीकर में 360 साउंड है, ये वाटर रेजिस्टेंस है, इसमें IPX रेटिंग 7 दी है। ये डस्ट प्रूफ और साथ ही साथ वाटर प्रूफ भी है। इसका जो ड्राइवर है वो है 52 mm का, और इसमें जो बैटरी है वो है 2200 की पावरफुल mAh की बैटरी, जो कि अच्छी कैपेसिटी देती है, जो कि चलेगी आपकी 12 घंटे तक नॉन स्टॉप म्यूज़िक के साथ। और इसकी जो चार्जिंग टाइम है वो है 1.5 आवर मिनिमम, इतने में ये फुल चार्ज हो जाता है। और अगर आप इसको मिनिमम 60 से 70% की वॉल्यूम पर सुनते हैं तो ये आपका चल जाएगा 10 घंटे से काफ़ी ऊपर तक। इसमें TWS का भी सपोर्ट दिया है, जिससे कि आप इसमें दो एक साथ स्पीकर इसमें कनेक्ट करके आप इसमें चला सकते हैं। ये ओल्ड गानों के लिए तो अच्छा है ही, क्योंकि इसमें ट्रैवल काफ़ी अच्छा है। और जो आजकल के न्यू बूस्टेड वाले जो सॉन्ग चल रहे हैं आजकल, उसके लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। ये आता है ब्लूटूथ वर्जन 5.0 के साथ, जो कि अच्छी कनेक्टिविटी स्पीड देता है। और इसकी ब्लूटूथ की जो रेंज है वो 10 मीटर तक है। और मेरे ओपिनियन के साथ ये इस टाइम पर एक अच्छा स्पीकर है, आप इसको ले सकते हैं। हाँ, बहुत अच्छे ज़्यादा बेस के साथ ये नहीं आता, लेकिन इसका बेस इस रेंज में काफ़ी अच्छा है। तो सुनते हैं अब हम लोग इसका HD क्वालिटी सॉन्ग। Maximum volume. तो सुना हम लोगों ने, इसका साउंड काफ़ी अच्छा है, डिसेंट है, बड़ा ही सिग्नेचर सा अच्छा सा फीलिंग वाला फुल साउंड में भी होने के बाद भी ये बिल्कुल भी भरभरा नहीं रहा है, और काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी है इसको। तो आप लोग इसको ले सकते हैं। और इसके अलग भी और भी मॉडल्स हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये काफ़ी बेहतर है बाकी से, रेंज भी इसकी कम है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।